यहाँ पर उपस्थित आप सभी को नैना डीजे का प्यार भरा नमस्कार। जी हाँ, एक बार फिर से तबाही मचाने आप सबके बीच में आ गया है ब्रजघाट के बेताज बादशाह नैना डीजे की एक साउंड चेक प्रस्तुति। तो तैयार हो जाइए आप सब नैना डीजे की आवाज और बेस में खो जाने के लिए। चलिए आपको नैना डीजे फ्रॉम ब्रजघाट के एक खतरनाक टेस्टिंग की ओर ले चलते हैं। रीमिक्स बाय डीजे हर्ष। रीमिक्स बाय डीजे हर्ष। Attention please. Welcome to the high quality sound check. Keep quiet and feel the vocal. Feel the vocal. पहली बार हम निकले हैं घर से किसी अनजाने के संग। नैना डीजे Vocal test completed. Keep quiet. Feel the vocal and travel. Vocal and travel successful. Now feel the high quality bass test. कितनी दूर अभी कितनी दूर है चंदन तोरा नाम हो। कितना अपना लगने लगे जब कोई बुलाए लेके नाम हो। Bass test incompleted. Let's enjoy. हम है नैना डीजे द किंग ऑफ ब्रजघाट। कौन दिशा में लेके चला रे बटुरिया, कौन दिशा में लेके चला रे बटुरिया। ठहर ये सुहानी सी डगर जरा देख बन में नैना डीजे मन भर माए नैना बाजे ये डगरिया, मन भर माए नैना बाजे ये डगरिया। कहीं गए जो ठहर दिन जाए गुजर गाड़ी हाकन दे हाकन दे। कौन दिशा में लेके चला रे बटुरिया, कौन दिशा में। पहली बार हम निकले हैं घर से किसी अनजाने के संग। अनजाने से पहचान बढ़ेगी तो महक उठेगा तोरा अंग हो। महक से तू कहीं महक न जाना, महक से तू कहीं महक न जाना, ना करना नैना डीजे